नमस्कार और स्वागत है आपका कमोडिटी आउटलुक में। खास मेहमान हमारे साथ में जुड़े हैं अजय केडिया जी। केडिया सर, बहुत बहुत स्वागत है शो पे। नमस्कार सर। नमस्कार। केडिया एडवाइजरी से अजय जी हमारे साथ में हैं और अजय सर निश्चित रूप से हर वक्त कुछ बढ़िया जानकारी, बढ़िया चीजें लेकर के आते हैं ऐसे मौके बाजार के अंदर में, जो कमोडिटी के अंदर में, जिसको इस्तेमाल करके बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। सर, आज क्या जानकारी और किस चीजों पर बात करने जा रहे हैं? देखिए, नवंबर मंथ कंप्लीट हो चुका है, दिसंबर स्टार्ट हो चुका है, तो दिसंबर मंथ भी कमोडिटी के लिए वैसा ही रहेगा जैसे हमने अक्टूबर नवंबर में जबरदस्त तेजी देखी है। हमने एग्री मार्केट में जैसे नवंबर में अलर्ट दिया था कि आप मसालों के अंदर देख सकते हैं, नो डाउट धनिया थोड़ा अंडर परफॉर्मिंग रहा है, बट जीरे में बड़ी तेजी देखी हमने। वहीं सोने चांदी में अब कल फेड की जो अपडेट्स आए हैं एफओएमसी चेयरमैन के, आगे स्लोअर रेट रहेगा, जिसके बाद सोने चांदी में एक अच्छा जंप आता हुआ दिखाई दिया। एनर्जी में तो वैसे ही मोमेंटम कंटिन्यू चालू है, लेकिन बेस मेटल अब तक निगलेक्टेड रहा है। पिछले 1.5-2 महीने से हमने देखा कि रिसेशन का जो माहौल बना हुआ है, जिसकी वजह से बेस मेटल काफी ज्यादा अंडर परफॉर्मिंग रहा है। बट अब धीरे धीरे बेस मेटल पे भी लोगों की नजर जाने लग गई है। अगर हम बेस मेटल में सबसे पहले एल्यूमिनियम ले रहे हैं, बिकॉज एल्यूमिनियम एक ऐसा मेटल है जो काफी जगह पे, चाहे पैकेजिंग में है, चाहे कैन मैन्युफैक्चरिंग में है, ऑटोमोबाइल्स में, सभी जगह यूज होता है। तो ये ऐसा इंडिकेटर हम बोल सकते हैं इकोनॉमी के लिए कि अगर एल्यूमिनियम में कुछ जंप आता है तो इकोनॉमी के इंडिकेशंस क्लियर कर आ जाते हैं। तो सबसे पहले अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो एमसीएक्स एल्यूमिनियम लगभग 6% की गिरावट जनवरी से अभी तक दिखा चुका है। वहीं एलएमई में लगभग 11.5% से ज्यादा की गिरावट रही। गिरावट के मुख्य कारण हम जैसे कि जानते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स हेडविंड कंटिन्यू एल्यूमिनियम को तंग कर रहे थे, जहां पे हमने रशिया यूक्रेन का जो कंसर्न था उसकी वजह से लॉजिस्टिक इशू था, रिसेशनरी फियर था, कोविड पैंडेमिक का भी एक कंसर्न बना हुआ था, जिसकी वजह से डिमांड बिल्कुल निकल नहीं पा रही थी। वहीं दूसरी ओर अगर हम देखें, जो एलएमई के प्राइसेस है वो $3,850 के करीब पहुंच चुके थे, बट वहां से लगभग 40% की बड़ी गिरावट हमने एल्यूमिनियम के प्राइसेस में आते हुए देख पाया। तो जिस ढंग से रिसेशन फियर है, यूएस यूरोप में अनसर्टेनिटी अभी भी बाकी है, चल रही है रिकवरी को लेकर। चाइना अब तक कोविड को लेकर जूझ रहा था, बट कल जैसे हमने न्यूज आती हुई देखा, चाइना इज नाउ ओपनिंग अप एंड 22 जनवरी को चाइना में न्यू ईयर हॉलिडे डिक्लेयर होने, तो उससे पहले ज्यादा करके हम देखते हैं कि मेटल्स की डिमांड बढ़ती, जो हम आगे देखेंगे। वहीं आईएमएफ ने भी फोरकास्ट किया है कि ग्लोबल इकोनॉमी की जो ग्रोथ रहेगी 2.9 के मुकाबले अब 2.7 रहेगी। एल्यूमिनियम मार्केट में कहीं ना कहीं डेफिसिट था, वो थोड़ा बहुत रिड्यूस होता हुआ दिखाई दिया सीआरयू की रिपोर्ट के अनुसार, और हो सकता है 2023 में एक सरप्लस में आ जाए। तो इन सब कारण की वजह से 40% तक की गिरावट हमने एल्यूमिनियम के प्राइसेस में आते हुए देखी है। लेकिन अब नया क्या है जो प्राइसेस को सपोर्ट करेगा? तो पहला तो टेक्निकली अगर हम देखते हैं तो 40% बहुत बड़ा फॉल होता है, उसके बाद एक रिकवरी बनती है, बिकॉज ये इंडस्ट्रियल मेटल है। कहीं ना कहीं इंडस्ट्री सीजन से सेंट्रल बैंक कोशिश करे कि इकोनॉमी पटरी पे पहुंचे तो कंजम्पशन बढ़ने चालू हो जाएंगे। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है एनर्जी क्राइसिस। पिछले 2 सालों से हम देख रहे हैं कि चाहे चाइना हो, चाहे यूरोप हो, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एनर्जी क्राइसिस कहीं ना कहीं हो रही है, जिसके चलते स्मेल्टर्स ने अपने प्रोडक्शन कट डाउन कर चुके हैं। साथ में जिस ढंग से रशिया यूक्रेन के बीच में कंसर्न है, बिकॉज एल्यूमिनियम का जो सबसे बड़ा सोर्स है वो रशिया भी है, और रशिया से हमने देखा कि एनर्जी प्राइसेस बढ़ रहे हैं, उसका भी इम्पैक्ट पड़ रहा है, और प्रोडक्शन मार्जिन्स काफी श्रिंक हो गए, जिसकी वजह से कर्टलमेंट आने चालू हो चुके हैं। काफी जगह पे हमने देखा यूरोपियन स्मेल्टर से 2021 दिसंबर से, जब से एनर्जी क्राइसिस स्टार्ट हुआ है, तब से हमने देखा कि उन्होंने अपने प्रोडक्शंस कम करने चालू कर दिए। साथ में रशियन मेटल्स है, जहाँ पे हम देख रहे हैं बिगेस्ट अनसर्टेनिटी बनी हुई है एलएमई पे भी, और एलएमई पोजीशन हम जगह पोटेंशियल ये बैन कर सकता है, ये पहले भी बीच में अपडेट चल रहे थे, तो ये अनसर्टेनिटी बनी हुई है। दूसरी ओर इकोनॉमी रिवाइव करी, क्यों? क्योंकि सबसे बड़ा जो बायर है वो चाइना है, और चाइना ने रिलैक्सेशन की है कोविड रेस्ट्रिक्शंस में, जिसका असर पॉजिटिवली हम मेटल्स पे पड़ता हुआ देखेंगे। साथ में इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए स्टिमुलेट कर रही है इकोनॉमी को, साथ में इंडस्ट्रियल एक्टिविटी को बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रही है। इसी के तहत पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने रिजर्व रेशियो में कट की है 25 बेसिस पॉइंट, जिसके बाद पूरी ही बेस मेटल का सेंटीमेंट इंप्रूव हुआ है। चाइना ने रिसेंटली प्रॉपर्टी मार्केट काफी इंपॉर्टेंट रहा है, चाइना में प्रॉपर्टी बर्स्ट बताया जा रहा था, उसको भी संभालने की कोशिश कर रहे। डॉलर इंडेक्स जो काफी इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे भी हम अगर हम देखें पूरे नवंबर मंथ में तो लगभग 4.25% की गिरावट डॉलर इंडेक्स में भी आते हुए देखा। फैक्ट्री ऑर्डर चाइना से जो है फैक्ट्री एक्टिविटी वो कॉन्ट्रास्ट तो हुआ था, बट अब माना जा रहा है कि न्यू ईयर हॉलिडे से पहले ये एक्टिविटी बढ़ना चालू हो जाएगी। एंड वही दूसरी ओर एलएमई पे इन्वेंट्री लेवल है वो
करीबन 14.5% के आसपास की गिरावट दिखा रहा है। तो संगाई में और एलएनई में दोनों ही जगह पे हम देख रहे हैं कि जो स्टॉक है वो कंटिन्यू ड्रॉप हो रहा है। तो ये सब कारणवश हमें लगता है कि एल्यूमिनियम में आने वाले दिनों में एक स्पाइक दे सकता है। अगले महीने 2 महीने की भी अगर हम बात करें तो चार्टिकली डेली चार्ट पे अगर आप देखते हैं तो एज ऑफ नाउ प्राइस 200 मूविंग एवरेज का लेवल नहीं तोड़ पाया, व्हिच इज अराउंड 214 215। यहाँ पे हमने रिसेंटली जो फॉल देखा था हाई से लो तक करीबन 40% का, अब 186 का बेस बनाकर मार्केट स्लोली एंड स्टेडीली ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। 50 मूविंग एवरेज का सपोर्ट ले चुका है, फिशर पॉजिटिव है और ये एक ऐसा इंडिकेटर है जो हमें पहले से आगाह करता है कुछ बड़ा होने वाला है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये इंडिकेटर नीचे आने के लिए तैयार है और जब भी ये इंडिकेटर नीचे की तरफ आता है तो हम देख रहे हैं कैंडल के साइज बढ़ जाते हैं। तो बड़ा मोमेंटम एल्यूमिनियम में आने वाला है, इसका एक ट्रिगर है और ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा बिकॉज फिशर इचिबी को क्लाउड ग्रीन में है। 200 मूविंग एवरेज का लेवल अगर ब्रीच हो जाता है तो वी आर एक्सपेक्टिंग कि एटलीस्ट 236 250 के जोन में एल्यूमिनियम फिर से जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो टेक्निकली फंडामेंटली तो अपनी जगह पे है, बट सीजनैलिटी भी कमोडिटी के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहती है बिकॉज कोई भी कमोडिटी का कंजम्पशन प्रोडक्शन एक सीजन के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप देख सकते हैं नवंबर तक तो सीजन पॉजिटिव था जिसकी वजह से हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 3 और 7% के आसपास की तेजी अक्टूबर नवंबर में देखी है हमने। बट दिसंबर की भी सीजनैलिटी देखे तो पिछले साल भी हमने 6% की तेजी देखी है और एवरेज हमने पॉजिटिव देखा। तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये तीनों मंथ हम एक तेजी देख पाएंगे। तो आई थिंक दिस इज द टाइम के एल्यूमिनियम में लेके चलना चाहिए क्योंकि फंडामेंटल, टेक्निकल और सीजनैलिटी सभी पॉजिटिव है। तो एमसीएक्स पे भी आप लेके चल सकते हैं। अदरवाइज अगर आप इक्विटी में काम करते हैं तो स्टॉक लाइक हिंडाल्को, नाल्को, एल्यूमिनियम इन सब पे आप नजर रख सकते हैं। तो आज के सेशन में हमने देखा कि एल्यूमिनियम के प्राइस 40% टूटे थे बिकॉज मैक्रो इकोनॉमी के हिंडमेंट्स चल रहे थे, रिसेशन फियर था जिसकी वजह से बड़ा फॉल आया था। लेकिन अब जो करंट सिचुएशन है वो फेवरेबल होते हुए दिखाई दे रही है और सबसे बड़ा पॉइंट है वो है इन्वेंटरीज को लेकर। जिस तरह से एलएनबी में, संगाई में हमने इन्वेंटरी में फॉल दिखा है वो प्राइसेस को अपलिफ्ट करता हुआ दिखाई देगा। इसको टेक्निकल और फंडामेंटली दोनों के सपोर्ट के साथ साथ एक सीजनलिटी की सपोर्ट भी मिल रही है क्योंकि ज्यादा करके हम मेटल के कंजम्पशंस और चाइनीज न्यू ईयर के पीरियड में बढ़ते हुए देखते हैं। तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये 3 महीने हमें लगता है एल्यूमिनियम के लिए बेटर रहेगा और 214-15 के ऊपर होल्ड करने पे 235-40 तक का भी एक जंप देख पाएंगे। स्टॉक में भी आप नजर रख सकते हैं बट ओवरऑल हम बताना चाहते हैं कि कमोडिटी के अंदर एल्यूमिनियम अगले महीने 2 महीने अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं। तो एल्यूमिनियम में निवेश करके चलिए। ठीक है, तो ये बढ़िया जानकारी और बहुत सारी चीजें कि क्यों कमोडिटीज में और उसके अंदर में भी किन सेगमेंट्स में, किन सेक्टर्स पे और किन चीजों पे नजर है, वो सारी चीजें बढ़िया तरीके से अजय सर हमें समझा देते हैं और हमारे साथ में जुड़ते हैं। पीछे भी बढ़िया मुनाफा हुआ सर, आपकी स्ट्रेटजीज से बहुत सारे दर्शक बराबर हमारे पास मैसेजेस आते रहते हैं कि अजय सर का जो एनालिसिस है वो जबरदस्त है, वो जो एडवाइजरी है उसका फायदा हमें अच्छे तरीके से मिल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत शुक्रिया हमारे साथ में जुड़ने के लिए, बढ़िया जानकारी, बढ़िया चीजें हमारे साथ में शेयर करने के लिए। थैंक यू सो मच।